मॉर्निंग मिठू। कर दिया सबको गुड मॉर्निंग मिठू। आज तो एग्जाम मिठू। हाँ मिठू, आज सबके घर में बहुत सारी पकौड़ियाँ बनेंगी जो कि मिठू नहीं खाएगा। मिठू क्या खाएगा? तुम्हारे लिए बहुत स्पेशल चीज आया है मिठू, बहुत सारा आया है कल होली के लिए। सरप्राइज है मिठू तुम्हारे लिए। सो आज क्या करना है मिठू को? तब लो सफाई करेगा। मिठू डायरेक्शन देगा क्या? हाँ मिठू, मिठू भी बहुत सारी मदद करता है सबका डायरेक्शन देके, है ना मिठू? डायरेक्शन देते हो ना? चलो बाहर से घूम के आते हैं। चलोगे? क्या देख रहे हो मिठू? तुम दूसरे डायरेक्शन में जाके खड़े हुए हो। रुको, दिख नहीं रहे हो तुम। कैसा है मिठू आज का मौसम? तो मॉर्निंग रिपोर्ट दे दो, वेदर रिपोर्ट। हमारे आवाज को किसी ने रिप्लाई किया मिठू। हाँ, बिल्ली का आवाज लगा सीखा मिठू। क्या देख रहा है मिठू? चलो आपके दोनों छोटे दोस्त को देना है ना, है ना? आज दिए हो सुबह सुबह? नहीं ना? चलो देते हैं साथ में। चलो नीचे क्या करके आया मिठू? मैं हाथ नहीं दे रही मिठू तुमको। और बताओ मिठू, आज का क्या प्लान है? मिठू से पूछा जा रहा है कि आज का क्या प्लान है मिठू का। बहुत लंबा लिस्ट है मिठू तुम्हारा प्लान का। इतना लंबा लिस्ट में तो कब बनाए तुम? बताए भी नहीं मुझे। हाँ मिठू, कहाँ जा रहा है? चलो आपके दोस्त को खाना देना है। चलो पहुंच गए। दे दिए मिठू मैंने खाना, देखो तो ठीक दिए हैं। चलो अब वो लोग आएंगे खाना खाने के लिए, हम लोग चलते हैं यहाँ से।
इस बार तो मिट्टू मम्मी ने भी नहीं बताएगी तुमको। ये तुम्हारे लिए क्या स्पेशल आया है। चलो होली के दिन बताती हूँ मैं तुमको, और बाकियों को भी तो बताना है ना मिट्टू। चलो बाय कह दो सबको, कल मिलते हैं।